welcome back to the new vlog, new day, new video. This is me, Asma का Scotland. हाँ यार, बिकॉज सुबह का मुझे कुछ मिला नहीं था शुरू करने के लिए, एंड मिला इसलिए नहीं था बिकॉज बारिश हो रही थी बाहर, तो मेरा कोई बाहर जाने का कोई प्लान नहीं बन रहा था, ठीक है, बिकॉज बारिश में मैं बहुत कम जाती हूँ, सही है। तो बारिश का प्लान बना लेना। वो ही ना मम्मा, मैं क्या प्लान बनाती बारिश का, बाहर बहुत बारिश हो रही थी, मुझे यू फीलिंग आ रही थी। सो खैर अभी व्लॉग शुरू हो गया है, ठीक है। आप जैसे तैसा भी जो कुछ भी बनता है देखें अभी का व्लॉग और अगले दिन का व्लॉग, आई थिंक सो मुझे साथ लेकर चलना पड़ेगा बिकॉज मैंने आज कुछ नहीं बनाया। सो लेट्स गो गाइस। मेरा बेबी आ गया, गाइस। मैं आपको दिखाती हूँ इसके साथ। हैदर कहाँ भाग रहे हो? ये देखे मेरा बेबी, स्पीड देखें। ये हमारी छोटी सी बिल्ली हमारे इस घर की, आते ही चीज़ों पे टैग हमला हो गया है, और ये मुंह पे फिल्टर भी लगेगा इसका, इसलिए मैं पीछे से कवर कर रही हूँ इसको। ये देखो, बस आते चीज़ें तोड़ फोड़ शुरू कर दी है। खैर बरा आ गई है गाइस, और जो मुसरा है वो क्या कर रही हो तुम? चढ़ेल, इसने डिश वॉशिंग कर ली हुई है कंप्लीट। गाइस बरा हमारे पास आ चुकी है, ठीक है, एंड हैदर भी आ गया हुआ है। तो शिजा ने हमें कहा था कि हमारे सब्सक्राइबर हैं कि बिरयानी की रेसिपी चाहिए, तो बरा ने डन कर दिया हुआ है, ठीक है। और अब वो जब भी बिरयानी बनेगी मैं उसको शूट करूँगी, तो एज इट इज़ जैसी बिरयानी बनेगी ना, तो थोड़ी सी रिश्वत देनी पड़ती है ना बहनों को, आपको पता है, वो रिश्वत दे देंगे हम, इसको कोई मसले वाली बात नहीं है, बट इससे वैसे डील डन कर दिया है। तो ये रेसिपी हम इसे कवर करेंगे। यम्मी गाइस, पर फिल्टर के वजह में नजर कुछ नहीं आया, तो मेरे मुंह में क्या डाला है? केक डाला है जिसने। खैर फिनिश हो गया, आएगा ब्लॉग इंशाल्लाह बिरयानी का। स्टे कनेक्टेड विद अस गाइस। मुझे ना इंतहा किस्म की भूख लग रही थी, तो मैं आ गई हूँ किचन में, ठीक है। मैगी बन रही है, मैगी सिर्फ मेरे लिए, ओके, क्योंकि मैं अब इन लोगों को कहा कि उठ के बना दो, बट नहीं। दिखाती हूँ मैं आपको, एक मिनट, नीचे ना लग जैसा कुछ बढ़ जाना है। ये देखो, क्योंकि मैंने वैसे कुक नहीं, मेरे से मतलब हो नहीं रहा, मिक्स नहीं हो रहा, बिकॉज लेफ्ट हैंड से कर रही हूँ इसलिए, ठीक है। खैर बस ये बनने वाली ही है। नहीं। चल जब ये रेडी हो जाती है ना, फिर मैं आपको दिखाती हूँ, ओके। अच्छा जी, तो ये हो गया था जी, हमारी जो मैगी है वो रेडी हो चुकी है। इसको हम लोग यहाँ पे रख देते हैं थोड़ा सा कूल डाउन होने के लिए, ठीक है। थोड़ा सा ये कूल हो जाए, फिर इसके बाद इसको वॉश भी कर देंगे। अम्मी के सख्त ऑर्डर हैं पीछे से, ओके। तब तक हम खाएंगे इसको। वो कहाँ पर है? अबे यार ये नहीं चाहिए, यस दिस वन। हमारी यमी सी मैगी जो है जनाब, वो हो गई है रेडी। अब मैं किसी को नहीं देनी, मैंने केली नहीं खानी, बिकॉज इनकी मैंने इतनी मिनटें की थी, इनमें से मुझे किसी ने नहीं उठ के बना के दी। बस इसके बाद थोड़ा सा मैं श्रेडिंग के तौर पर ये नाडोस की सॉस जो है वो मैं लूँगी। एक मिनट, ओपन नहीं, रुक जाए जरा गाइस, आप रुक जाए। हाँ जी, तो अब हम इसे थोड़ा सा ऐसे करके, निकल आ बेटा बाहर, निकल। थोड़ा सा इस तरीके से इसको फैला देंगे, ओके। तो इसको ऐसे करके बंद करते हैं। ये हमारे इतना क्यूट सा, इसके अंदर सारे सॉसेस और मसालास वगैरह पड़े हुए हैं। मैं दिल कर रहा है वैसे मैं चाट मसाला भी डालूँ, बिकॉज मुझे ज़रा चटपटा ज़्यादा पसंद है। तो वैसे पता नहीं क्या कुछ दिल करी जा रहा है मेरा।
निकाल लूँ पहले से बाहर, दूसरे हाथ भी इस्तेमाल करने पड़ते हैं साथ, ठीक है। नहीं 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 डिंग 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 बैकग्राउंड बहुत है इतना। खैर ओके, सो अब हम अपने यमी से नूडल्स को खाएंगे और जब ये फिनिश होगा उसके बाद आके ये बर्तन भी धोंगे। ओके, धोएंगे। ओके, बाय बाय। हाँ जी, तो जनाब गुड मॉर्निंग वगैरह हो गई थी, नाश्ता भी हो गया था, बिकॉज आज इतने सारे काम थे, ठीक है। मुझे याद नहीं रहा कि मतलब मैं व्लॉग स्टार्ट किया हुआ है, रात भी मैं सो गई थी, मुझे भूल गया कि मैंने आप लोगों को सबको गुड नाइट नहीं कहा। तो खैर अभी उठ चुकी हूँ, ठीक है, नहा भी लिया है, खाना पीना भी हो गया। अब बस हम लोगों ने जाना है बरा की तरफ, बिकॉज कुछ मेहमान आ रहे हैं, उन्होंने यहाँ पर स्टे करना है और हम लोग बरा के घर पे स्टे करेंगे। और मंडे को यानी कि कल दावत है, सही है। तो आपको इंशाल्लाह कल वाला व्लॉग ज़रूर आएगा, बिकॉज आज वाला आई थिंक काफ़ी लंबा हो ही गया होगा एक तरह का, मुझे याद नहीं है, बट कुछ तो बना ही होगा ना, ठीक है। तो सब कुछ अभी सारे काम वगैरह हो गए हैं, बस अब मम्मा खाना बना रही हैं, ठीक है। आज बन रहे हैं मटरों वाले चावल, यमी, ठीक है। तो वो हम लोगों ने ना खाना खा के तो फिर उधर जाना है, सही है। बाल भी मेरे सूख चुके हैं, लेट्स गो। सो गाइस, खाना बन रहा है अभी और बाहर इतनी ठंडी हवाएं चल रही हैं, इसका कोई हिसाब ही नहीं है। खैर बड़ा की फरमाइश आई है कि उसको चॉकलेट्स चाहिए, तो अब बहन की फरमाइश आई हो तो मैं टाल तो नहीं ना सकती, गलत बात हो जाती है। तो मैं क्या कर रही हूँ कि मैं अभी घर से निकल रही हूँ, ठीक है। उसको मैं कुछ चॉकलेट्स वगैरह भी ला के दे देती हूँ, क्योंकि हम लोगों ने तो वहाँ पर होना है, तो कुछ अपने लिए भी सामान देख लेते हैं क्या लेना है। तो अभी हम लोग चलते हैं ग्रोसरी स्टोर, लेट्स गो। चलो जी चलें। एक नई न्यूज़ मिल गई है कि पता नहीं वो खुला होएगा ग्रोसरी स्टोर या नहीं, क्योंकि क्रिसमस है। तो लाइक आज आई थिंक तो 24 है शायद, तो वो बंद हो जाना था 4:30 बल्कि 4 बजे, तो अभी 4:30 तो हो गया। अभी देखते हैं खुला है या नहीं। ओके गाइज, मैंने ना कैमरे की मतलब दूसरी साइड से आप लोगों को इसलिए दिखा रही हूँ बिकॉज अभी अंधेरा है ना, तो इसलिए वो मेरे मुंह पर मेरा फ़िल्टर सेट नहीं हो रहा, ऊपर से हवा इतनी चल रही है। सो अभी देखते हैं। अभी मैं घर से निकलूँ तो मम्मा मुझे कौन नया काम पकड़ा दिया, ये उसको सालन भी देकर आना है चढ़ेल को। आई डोंट नो मेरी आवाज़ आ रही है या नहीं। ओह माय गॉड, अल्लाह इतनी आवाज़ आ रही है या नहीं यार, पता नहीं। देखते हैं यहाँ पे खुला हुआ है या नहीं, दूर से ही नज़र आ जाना है, मुझे लगता खुला हुआ होएगा। खुला हुआ है, वो खुला हुआ है। भागो भागो भागो, मैंने आपको मार्केट के अंदर जाकर मिलती हूँ मैं, ठीक है ना। ग्रोसरी स्टोर खुला हुआ है, ये फटाफट जहाँ से चॉकलेट सेलेक्ट करते हैं। ओके कौन सी लें, यहाँ से ढेर सारी चॉकलेट्स उठा लेते हैं। ब्यूनो, ठीक है। सारे मुझे कैसे घूर रहे हैं। मार्स ले लेते हैं, और घर जाके दिखाती हूँ आपको मैंने कौन कौन सी चॉकलेट्स ली हैं, ठीक है। गाइस फ़िल्टर मेरे मुंह पे नहीं सही जज रहा, ऊपर की लाइट भी चल रही है। खैर हमने सारी सामान ले लिया हुआ है, ठीक है। अब चलते हैं, घर भी आ गया। बस बरा को नहीं पता कि मैं लेकर आ रही हूँ चॉकलेट्स, ये उसके लिए एक और सरप्राइज़ है, क्योंकि उसने मुझे को बोला था, बट मैं लेकर आई हूँ। दरवाज़ा खोलते हैं क्योंकि हमने खुद ही खोलना है। ओके, तो 2 मिनट दो ज़रा। सो गाइस, हम घर पर आ गए हैं। हम बरा ने बदकिस्मती से मुझे देख लिया है। दरवाज़ा खोलो, मेरे दोनों हाथ फ्री नहीं है। क्या लिया ऐसा है इधर सो। अच्छा मुझे अंदर तो आ लें दो, ये लो फ़िल्टर तो लगा, जल्दी पकड़ो। गाइस मम्मा ने बरा के लिए सालन भेजा है। अचार, क्या अचार? चावल। बंदा थैंक यू बोल देता है जो सामान में लेकर आई हूँ। मैं देखने दो, फिर मैं दिखा दूँ। बदतमीज लाद, ना मज़ा ना स्वाद। थैंक यू। ये क्या गिरा हुआ अंदर? कुछ गिरा भी है अंदर? ऑयल की
कोक कैसे गिर सकती है? ऑयल सालन शिट, मैंने उठाया गाइस, सारा सालन अंदर गिर गया है। मेरा कसूर तो नहीं है। ओह माय गॉड, मैंने अम्मा से कहा था सही से बंद करके रखना। खैर, ये इतना सारा सामान, इतने सारे चॉकलेट्स और जो कोक है ना, उसका कोई मजाक नहीं है। वो मैं अपने लिए लेकर आई हूँ। किधर है मेरी कोक? Where are you? Oh my God, मैं सारी सालन से भर गई। इसको भी साफ करते हैं, रुको ज़रा। यू हद ना हो रही, मतलब के चले क्या कर सकते हैं अब। चले मैं ना साफ कर लूँ ज़रा इसको। है टूंडी हुई हूँ, एक हाथ में फ़ोन है। मैं ओके गाइस, अब मैं यहाँ से जा रही हूँ। पीछे हैदर नजर आ रहा है आपको? बाय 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 बाय। चला गया। चलो जी, घर जाके मिलते हैं, बिकॉज नीचे लाइट नहीं आनी और फिर फ्लैट फिर उतर जाना है। लेट्स गो। चलो जी, हम बरा के घर से निकल चुके हैं। ऊपर वो 24 घंटे बेटा, बरा का बेटा जो है ना, बेटा साहब कोको मेलन देखता रहता है। खैर, हमने यहाँ से मटर रिसीव की, जैसे कि मम्मा ने बोला था, तो वहाँ से मटर लेकर आना। मैंने मटर ले लिए हैं। यार मेरा गला इतना ख़राब हो गया, पता नहीं क्यों। खैर चलते ही जाते हैं बस। शुक्र है आज ग्रोसरी स्टोर खुला हुआ था, तो आज क्रिसमस की वजह से बंद होना था। बट बस वो कहते हैं ना, जो चीज़ नसीब में होती है वो मिल जाती है। अब हमारी किस्मत में थी वो चॉकलेट्स, हमें लेकर जानी थी, हमें मिल गई। चलो, यहाँ पर बारिश भी हुई है, बट आई डोंट नो किस टाइम हुई है वो बारिश। शुक्र है अभी बारिश नहीं हो रही, तो मेरे से तो नहीं आ जाना था बिल्कुल बाहर। दबाओ इसे, वेट करते हैं यहाँ पे। अल्लाह अल्लाह, इतनी ठंडी हवा चल रही है। जैसे ही ग्रीन होएगा ना, निकल पड़ेंगे हम। अगर आपकी इजाज़त हो तो आप ग्रीन हो जाएंगे, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। अल्लाह, ग्रीन ही नहीं हो रहा यार, हो जा ग्रीन या अल्लाह। शुक्र है गाइस, ये ग्रीन हो गया। इतना बदतमीज़ है वो भी, जब जैसे ही मैं व्लॉग बंद करती हूँ ना, साथ ही ग्रीन हो जाता है। उसे पता चल गया मेरा। खैर, अब हमने जल्दी जल्दी घर जाना है, ठीक है, बिकॉज देने हैं मम्मा को मटर दे के वापस आएंगे। एंड शायद मुझे वहाँ से चावल लाने पड़ जाए वापसी, कोई पता नहीं है। मुझे बस फराते रहते हैं लोग हर टाइम। और अब मैं इसलिए जाने लग गई हूँ क्योंकि मुझे मेरा कंटेंट चाहिए होता है। एनीवे, ये सामने विक्टोरिया हॉस्पिटल इतना लंबा सा और भी आगे को है। खैर चलो जी, घर चलते हैं। सो गाइस, अल्लाह फाइनली घर आ गए हम लोग। मटर भी आ गए, सारा कुछ आ गया, ठीक है। अब जूते उतार लूँ मैं यहाँ पे, ऊपर जाके अम्मा को मटर देने हैं, ठीक है। उफ, सो एक मिनट जरा ताला लगा दूँ। और जो चाबी थी ना बरा के घर की, वो भी यहाँ पर लटकानी है। खैर, ऊपर चलते हैं, सबर, वेट, हौसला और सच। चले जी, आ गई हूँ मैं ऊपर। मम्मा, मटर दे दिया अम्मा को। बस खाना बन जाए, मैं ये सब कुछ तार तोड़ लूँ, खाने पे मिलते हैं। मेरी बस हो गई, अल्लाह के सब सांस फूल रहे मेरे। खाने पे मिलते हैं, खाने पे। So guys, बाहर आ चुका है फुल विंड स्टॉर्म। ओह माय गॉड, ठीक है। अब चावल भी रेडी हो गए हैं, देखते हैं बरा की तरफ देने जाने हैं। लेट्स सी, मम्मा ने फ्रूट चाट भी बनाई है, दिखाओ जरा। ये है फ्रूट चाट और इसके अंदर चावल डाल रहे हैं यमी यमी से। वाह, फ्रूट चाट कहाँ पे है मम्मा? ये लीजिए, फ्रूट चाट भी यहाँ पर रेडी पड़ी है। चलो फिर निकलते हैं बरा के घर की तरफ। गाइस, इतनी मुशक्क़तों के बाद, इतनी मेहनतों के बाद मैं बरा के घर पहुँच गई हूँ। इतना तेज़ विंड स्टॉर्म आया कि मेरे से सांस नहीं लिया जा रहा था। वाज लाइक व्हाट, मेरे से इतना तेज़ हवा चली कि मतलब
सांस बंद हो रहा था एकदम से मेरा, और ये फाइनली मैं ले आई हूँ, पता नहीं नज़र आ रहा है या नहीं। ओह माय गॉड, चलिए दरवाज़ा खोलते हैं अब जनाब। अब वापस घर जा रहे हैं, बहुत तेज़ विंड स्टॉप चल रहा था बाहर। ओह माय गॉड, अब वापस भी जाना है, सो लेट्स गो। तो कुछ नज़र नहीं आता, बाहर अंधेरा ही बहुत है, सो चलते हैं। दोबारा चक्कर लगना है मेरा यहाँ पर, बिकॉज बाय बाय बेबी हैदर, बाय बाय। बेबी खड़ा देख रहा है वहाँ पर। खैर दोबारा चक्कर लगना है अभी, क्योंकि हम लोगों ने इधर रहना है, तो इसलिए। खैर अब चलते हैं, घर जाके मिलते हैं। बहुत इतनी तेज़ हवा है कि मुझसे नहीं संभाला जा रहा सब कुछ, सो घर जाके बात होती है। गाइस जल्दी जल्दी खाने लगे हम। ये देखें आसमान, ठीक है, अब हम खाने लगे। सो गाइस ये देखें सरू ने पकड़े हुए हमने, हम जा रहे हैं अम्बरा की तरफ। सरा के हाथ में भी सामान है, ठीक है, अल्लाह सरा इसलिए कोई जा रहे हैं, तो अब बस चलते हैं अम्बरा की तरफ चलते हैं। और उसको बहुत बड़ा झटका लगेगा ये देख के, लेकिन नहीं लगेगा। हाँ हम सरा को ना रजाइयों की टेंशन पड़ी हुई है। चुप कर जाओ। अच्छा मुझे गाइस को बता दे दो भी काम तेरा, एक मिनट एमी। सो गाइस हम लोग ना, ओह माय गॉड, बस पहुंच गए हैं। वो देखिए ऊपर आपको घर नजर आ रहे हैं ना। अब बस ऊपर जाके सेटिंग वगैरह करते हैं, फिर आपको साथ कंटिन्यू करती हूँ। मेरे फ़ोन की बैटरी बहुत लो है अभी। उफल्ला। सो गाइस फाइनली हम लोग आ गए ऊपर। हैदर को देखो कैसे जगह मिल के बैठ गया, मैं दिखाती हूँ। हैदर तुम्हारे मुंह पे फिल्टर लग जाता है यार, अल्लाह, फिर तुम इतने गंदे आ रहे होते हो, इतने गंदे आ रहे होते हो, इतने गंदे। बस फोला फली का नज़ारा ये। खैर हम लोग आ गए हुए हैं, अब सारा सामान यहाँ पे शिफ्ट करते हैं। लेट्स गो। So guys, यहाँ पर सुबह के लिए प्रेपरेशंस चल रही हैं। नीचे वो अपना पैन, छोटे पैन ना, लेकिन चोकर मेरे दोनों कॉपर कलर के हैं। वाह कितनी अच्छी टंग ट्विस्टिंग बनी। चोकर मेरे दोनों कॉपर कलर के हैं, वाह। इन लोगों ने यहाँ पे गाइस डंडा लगाया, पर मैंने 2 मिनट नहीं लगाया, मैंने कपड़े डिसाइड कर लिए। मेरे पास 2 सूट नहीं, मेरे पास अच्छे सूट है और मैंने उन्हीं में से डिसाइड किए हैं। और इन लोगों के पास इतना सारा लंडा बाजार अभी तक डिसाइड नहीं हो रहा। कपड़े नहीं रिवील हो रहे, भी आपको सुबह पता चलाएंगे। इनकी मुंडियां उड़ा के दिखाऊंगी और मैं अपनी मुंडी के साथ दिखाऊंगी। हाँ ये तो है, तो उनके सामने तो नहीं ना पहना। गाइस हैदर ना इन लोगों को आरे लगा के खुद चला गया। मैं उसके पीछे जाते हैं, चलो लेट्स गो। मेरा भी मेहरून, सारा मेहरून पहन लो। हैदर मियाऊ, ये देख रहे हैं यहाँ पे गंद बला कैसे गंद डाला पड़ा है इसने। गाइस ये दुपट्टा देख के शायद मेरे कुछ गाइस जो मेरी कुछ कजन्स हैं उनको कुछ याद आया हो। ये मैंने दुपट्टा लिया था अपने इस आउटफिट के साथ, और वो वाला आउटफिट मैंने पहनना है सुबह। ओह माय गॉड, गंद कितना, इस गंदे बच्चे ने गंद कितना डाला हुआ है, चूहे ने। ऑल टाइम कोकोमेलन देखता रहता है। गाइस हम बरा के कपड़े भी डिसाइड हो गए हैं, सरा के भी हो गए हैं, मेरे भी हो गए हैं। इसके नहीं होने, इसके पता क्या सिस्टम है, मेकअप करके जो उस टाइम आउटफिट इस पे सूट कर रहा होता है ना, ये वो पहनती है, और एंड टाइम तक इसका यही चलता रहता है। हाय मेरे ये सही, हाय हैदर को पकड़ लो, हैदर की वजह से तैयार नहीं हूँ मैं सही। इसके ये बहुत लेम एक्सक्यूजेस है गाइस। मेरी गोल्ड की ज्वेलरी इसके साथ मिल रही है, मेरी दूसरी ज्वेलरी उसके साथ जा रही है, पर मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं कौन सा। तुम किसके साथ जा रही हो वो बताओ। वो आ गई है पहन के, इधर ना आना, फिर ना कहना मुझे ले लिया। अच्छा लग रहा है, तुम ये पहनो। सरा का ये वाला डिसाइड हो गया। खैर ये तो चलता ही रहेगा। तो जनाब काफी लंबा व्लॉग हो गया, इंशाल्लाह कल वाला व्लॉग भी आपको मिलेगा। कल बारबेक्यू है और पता नहीं क्या क्या कुछ है, इन्होंने अपना रोड़ा डाला हुआ है यहाँ पे। लिविंग रूम में जाके एंड करते हैं। सो गाइस अब रात के 12:30 हो गए हैं, ठीक है, और अब हम लोग देखने लगे हैं नेटफ्लिक्स, बिकॉज हैदर शुक्र सो गया, उसके कोकोमेलन बंद होते हैं तो ही हमारी बारी आती है। अब वो सो गया तो अब हम नेटफ्लिक्स देखने लगे हैं। टाइम भी देख लें, आप लोग 12:30 हो रहे हैं, ठीक है। फाइनली हम लोग मूवी देखने लगे हैं, अभी डिसाइड कर रहे हैं कौन सी मूवी। और बस अब आज के लिए इतना ही था। व्लॉग यहाँ पर ही एंड हो रहा है। बाय बाय। लिविंग रूम में तो पता नहीं, मैं
मैं इधर आ गई हूँ व्लॉग एंड करने, ठीक है जी। सो आज का व्लॉग यहाँ पे ही एंड होगा। इन लोगों के अभी जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, इन लोगों की एंड तक नहीं पूरी होनी, किसी का दुपट्टा नहीं पूरा होना, इसके साथ नहीं मैच हो रहा, ज्वेलरी इसके साथ जा रही है, उसके साथ नहीं जा रही, इनके ये यहाँ जो है इश्यूज़ वो चलते ही रहने हैं। तो इंशाअल्लाह अब जो कल वाला और आज वाला जो व्लॉग है आपका वो मैं यहाँ पर एंड कर रही हूँ, और जो कल व्लॉग आएगा वो भी ज़रूर आएगा, और वो दावत है कल, तो वहाँ पे जाना है, उसकी सारी तैयारियाँ, वो सब कुछ इंशाअल्लाह आपको अगले व्लॉग में बताऊँगी। अपना ढेर सारा ख्याल रखें, टेक केयर ऑफ़ योर सेल्फ एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना यार, और दूसरा ये कि व्लॉग को लाइक भी करना, ठीक है। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।